सहारा के निवेशकों की पीड़ा को हम दबने नहीं देंगे। एक नारा था कि पहले भुगतान फिर मतदान। ऑल इंडिया जन आंदोलन संघर्ष न्याय मोर्चा मध्य प्रदेश में चुनाव लड़ने जा रहा है। चुनाव लड़ने वाला संगठन जो है वो कभी भुगतान की लड़ाई नहीं लड़ सकता है। तो आप लोग बहिष्कार करने जा रहे थे, आप चुनाव लड़ेंगे तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी को उसका फायदा मिलेगा ही। इन लोगों की लड़ाई का फायदा सीधा सरकार को और सुब्रत राय को होगा। चंदे के नाम पर अगर सहारा मैनेजमेंट आपको बोलेगा साहब हम चंदा दे रहे हैं, तो आप तो सड़कों पर भी नहीं उतरेंगे। नमस्कार, स्वागत है आपका द न्यूज 15 में और मैं हूं आप सभी के साथ अंजलि राठौर। द न्यूज 15 के सभी दर्शकों को सबसे पहले तो बहुत बहुत शुभकामनाएं, क्योंकि द न्यूज 15 को आप सभी के बीच आए आज 2 साल पूरे हो चुके हैं और आज दूसरी एनिवर्सरी द न्यूज 15 मना रहा है। ऐसे में इस पूरे सफर में 2 साल के पूरे सफर में हमने जनता की समस्याओं से लेकर तमाम राजनीतिक मुद्दों को भी उठाया है। इस बीच सबसे बड़ा मुद्दा रहा है सहारा इंडिया का, जिसमें जमाकर्ता लगातार अपने भुगतान की मांग कर रहे थे। सहारा इंडिया के खिलाफ मोर्चा खोले बैठे थे और अपने भुगतान को लेकर सड़कों पर उतरे हुए थे। इसके बाद 10,000 रुपए देने की बात कही जाती है। अब पूरे मामले के बीच ये आंदोलनकर्ता अचानक से चुप हो जाते हैं। ऐसा क्या कुछ हो गया है जो जमाकर्ता अब आवाज नहीं उठा रहे हैं और 10,000 की बात पर अब शांत हो गए हैं, सड़कों पर उतरते नहीं दिख रहे हैं, जमाकर्ता से बातचीत नहीं हो पा रही है और पूरा संगठन किस मुद्दे पर अब आगे की रणनीति तैयार कर रहा है? कहीं इसके पीछे कोई ऐसी चाल तो नहीं कि आगे जाकर के कुछ बड़ा धमाका करने की सोच रहे हो संगठन के लोग? तो ऐसे में तमाम जानकारियों के साथ आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं वरिष्ठ पत्रकार चरण सिंह राजपूत जी, जिनसे हम आज चर्चा करेंगे और जानेंगे कि सहारा के जो भुगतान के लिए लगातार मांग हो रही थी वो आखिर एकदम से शांत कैसे हो गई। सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है सर आपका हमारे चैनल। जी धन्यवाद। तो सवाल यही कि अचानक से ये मांग जो इतनी बुलंद होकर गृह मंत्रालय तक पहुंची थी, अचानक से इतनी शांत होती कैसे दिखाई दे रही है? अंजलि, सबसे पहले तो न्यूज़ 15 के सभी साथियों को बहुत बहुत बधाई 2 साल पूरे होने पर। साथ ही ये कहना चाहूँगा क्योंकि न्यूज़ 15 ने लगातार सहारा के मामले को उठाया है और जहाँ तक आंदोलन की बात है, देखिए अंजलि, निश्चित रूप से बड़ा आंदोलन जो है सहारा का देखने को मिला भुगतान को लेकर, और वो आंदोलन ही था, एक दबाव बना सरकार पर और सरकार ने जो है सहारा रिफंड पोर्टल लॉन्च किया कि 10,000 रुपये साहब हम निवेशकों को देंगे और धीरे धीरे फिर अमाउंट बढ़ाया जाएगा। तो इसमें मैं जो है आज 2 साल हुए न्यूज़ 15 को पूरा जो है इस श्रेय देना चाहूँगा कि न्यूज़ 15 ने इस आंदोलन को काफ़ी बढ़ावा दिया और जो नेतृत्व करता थे, चाहे वो मदन लाल आज़ाद हो, ठगी पीड़ित जमाकर्ता परिवार के संयोजक, चाहे ऑल इंडिया जन आंदोलन संघर्ष न्याय मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अभयदेव शुक्ल हो, चाहे अनिल सिंह एडवोकेट हो, नागेंद्र कुशवाहा हो, बीके श्रीवास्तव हो, इंद्रवर्धन राठौड़ हो, मतलब जितने लोग भी जो हैं आंदोलन कर रहे थे भुगतान को लेकर, उनकी बात तो प्रमुखता से उठाई, लेकिन जो निवेशकों की पीड़ा थी वो हम लोगों ने प्रमुखता से उठाई। यहाँ पर देखा लगातार कार्यक्रम चले और एक तरह से न्यूज़ 15 के बारे में ये बोला जाने लगा था कि भाई सहारा के जो निवेशक हैं उनकी पीड़ा कोई नहीं दिखा रहा है, एक न्यूज़ 15 ऐसा चैनल है जो पीड़ा दिखा रहा है। और जहाँ तक आंदोलन प्रभावित होने की बात है, जो मुझे जानकारी है अंजलि आज की तारीख में, एक समय था कि अभयदेव शुक्ल पर आरोप लगा था चंदे को लेकर, अरविंद आपके अनिल सिंह एडवोकेट ने बगावत की, बीके श्रीवास्तव ने बगावत की, इंद्रवर्धन राठौड़ ने बगावत की, नागेंद्र कुशवाहा ने बगावत की। लेकिन आज की तारीख में एक बड़ी जो है खबर ये है कि रमेश सिंह जो ठगी पीड़ित जमाकर्ता परिवार के राष्ट्रीय महामंत्री रहे हैं, उन्होंने ठगी पीड़ित जमाकर्ता परिवार से बगावत कर दी और मदन लाल आज़ाद पर आज की तारीख में एक बड़ा आरोप जो है रमेश सिंह और कई पदाधिकारियों ने लगाया कि साहब मदन लाल आज़ाद ने जो है जो सहारा का चंदा था निवेशकों का, उससे गाड़ी खरीद ली है, मकान खरीद लिया है। मदन लाल आज़ाद पर भी मेरी बात हुई, मदन लाल आज़ाद ने बोला कि रमेश सिंह तो मेरी गाड़ी के ड्राइवर थे उसमें से, तो वो भी मुझे कहीं ना बात बड़ी अजीब सी लगी। मदन लाल आज़ाद जो बोलते थे कि साहब मैं तो फ़कीर हूँ, मेरे पास तो कुछ नहीं है, और वो अचानक बात करने लगे कि साहब मेरी की निजी गाड़ी थी, मैं उसे आंदोलनों में इस्तेमाल करता था और महाराष्ट्र में गया तो उस गाड़ी के ड्राइवर थे रमेश सिंह। तो एक राष्ट्रीय महासचिव जो है दूसरे नंबर का पदाधिकारी, यदि आप इस तरह की भाषा इस्तेमाल करेंगे तो ये जो आरोप प्रत्यारोप का दौर चला है तो कहीं ना कहीं आंदोलन जो है वो कमज़ोर पड़ा है। लेकिन मैं आज न्यूज़ 15 के माध्यम से ये कहना चाहूँगा जितने भी आंदोलनकारी साथी हैं हमारे, चाहे नेतृत्व करता हूँ, कि इस आंदोलन को आगे बढ़ाने में न्यूज़ 15 का बड़ा योगदान रहा है। और विशेष रूप से मैं खुद बोलना चाहूँगा कि हम लोगों ने लाइव भी चलाया और
तरह तरह के कार्यक्रम किए। सहारा के निवेशकों की पीड़ा को हम दबने नहीं देंगे और यदि केंद्र सरकार ने 10,000 रुपये की शुरुआत की है तो आने वाले समय में ये माना जा रहा है कि लोकसभा चुनाव से पहले पहले केंद्र सरकार और प्रयास कर सकती है। तो इन लोगों को भी इस तरह के प्रयास करने चाहिए कि केंद्र सरकार पर दबाव बने और जो लाखों में अमाउंट निवेशकों को मिले। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि कहीं ना कहीं ये आंदोलन कमज़ोर पड़ा है नजली। तो 5 राज्यों में चुनाव होने जा रहे हैं और इस चुनावी माहौल में कहीं ना कहीं लगता नहीं कि ये कार्यक्रम और ज़्यादा बुलंद होना चाहिए था? अपनी मांग को लेकर भुगतान के लिए सड़कों पर आना ज़रूरी था, जो कि अभी नहीं दिखाई दे रहा है। बिल्कुल अंजलि, ये लोग यही तो बोलते थे कि 5 राज्यों में जो विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं, हम इनका एक नारा था कि पहले भुगतान फिर मतदान, कि चुनाव का बहिष्कार करेंगे। लेकिन अजीब खबर आ रही, मैं जानकारी दे दूं तुम्हें, ऑल इंडिया जन आंदोलन संघर्ष न्याय मोर्चा मध्य प्रदेश में चुनाव लड़ने जा रहा है। जो लोग चुनाव लड़ने का बहिष्कार करते थे वो आज चुनाव लड़ने जा रहे हैं। तो सीधे सीधे मतलब ये है कि आप लोगों का मकसद भुगतान दिलाना नहीं था, आप लोगों का मकसद नेता बनना था, चुनाव लड़ना था, विधायक बनना था, सांसद बनना था। और अभयदेव शुक्ल ने तो एक पार्टी भी बना ली है, भाजपा करके जो उसका नाम रखा है, और अभयदेव शुक्ल जो बस्ती से लोकसभा की तैयारी कर रहे हैं। ये जो आंदोलन भुगतान को लेकर शुरू हुआ था अंजलि, ये राजनीतिकरण हो गया है, इसका भटकाव हो गया है। और मदन लाल आज़ाद को हमने यहाँ ऑफिस में बुला कर ओबलाइज किया। मैंने खुद कई बार उन्हें जो है इंटरव्यू उनके लिए है, और आप लोगों ने भी जो है बढ़ावा दिया है, उनके आंदोलन को जंतर मंतर पर जाकर बढ़ावा दिया है। तो ये जो आंदोलन में भटकाव हुआ है, ये जो आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है, और एक संगठन और बन चुका है, मैं तुम्हें बता दूं, विश्व भारती जन सेवा संस्थान, नागेंद्र कुशवाहा जो ऑल इंडिया जन आंदोलन संघर्ष न्याय मोर्चा के जो राष्ट्रीय उपाध्यक्ष थे वो उसमें शामिल हैं। और जो ऑल इंडिया जन आंदोलन संघर्ष न्याय मोर्चा के बड़े क्रांतिकारी नेता थे, अनिल सिंह एडवोकेट, प्रवक्ता भी थे, लीगल हेड भी थे, वो भी उसमें शामिल हैं। सुप्रीम कोर्ट में हालांकि वो याचिका दायर करने की बात कर रहे हैं, लेकिन मुझे कहते हुए कोई हिचकिचाहट नहीं हो रही है। एक जो बड़ा प्रयास भुगतान को लेकर हुआ था वो कहीं ना कहीं प्रभावित हुआ है। और न्यूज़ 15 के माध्यम से मैं कह देना चाहता हूँ कि ये जो आंदोलनकारी हैं, ये जो नेता है इसमें संगठन के, यदि भटकाव होगा, यदि वो निवेश, यदि हम सारे के ठगी का जो है लेकर हम कार्यक्रम चला सकते हैं, सारे की ठगी का हम लोग विरोध कर सकते हैं, तो यदि भुगतान को लेकर जो आंदोलन करने के नाम पर लोग यदि सारा के निवेशकों से ठगी करेंगे, उन बेचारों से जिन्होंने 1000 से ऊपर जो निवेश एजेंटों ने आत्महत्या कर ली हो, जिनके घर में तोड़फोड़ की जा रही हो, जो अपने बच्चों को पढ़ा नहीं पा रहे हो, जिनकी बेटी की शादी नहीं हो रही हो, ऐसे निवेशकों को यदि ये आंदोलन के नाम पर यदि ये नेतृत्वकर्ता ठगेंगे तो इनका पर्दाफाश करने का भी हम लोग काम करेंगे। मैं बिल्कुल स्पष्ट कर देना चाहता हूँ। अच्छा, सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि एक आंदोलन होता है तो मजबूत होती है आवाज़, क्योंकि सब एक ही साथ एकजुट होते हैं। कहते हैं कि एकजुटता है तो ताकत बड़ी दिखाई देती है। अब ये सब संगठन अगर तितर बितर होकर अगर अपने अपने संगठन बनाएंगे तो क्या लग रहा है कि आवाज़ बुलंद होगी और 10,000 के बदले जो राशि बढ़ाने की बात कही थी वो बढ़ेगी? देखिए, इस समय लोकसभा चुनाव जो 2024 में आने जा रहा है, ये माना जाता है कि आंदोलन का यदि दबाव बन जाता है तो सरकार अमाउंट और बढ़ाएगी। देखिए, सरकार कोई भी राजनीतिक पार्टी हो, उसे चुनाव हारने की कहीं आशंका हो जाती है तो वो निश्चित रूप से गंभीर होती है। और यदि सारा रिफंड पोर्टल लॉन्च हुआ है, 10,000 रुपये देने की सरकार ने बात की है, तो निश्चित रूप से यदि ये आंदोलनकारी एक बड़ा अभियान छेड़ेंगे, एकजुट होकर एक कार्यक्रम करेंगे, या सरकार को लगेगा कि इनके आंदोलन से, इन निवेशकों की वजह से हमारा चुनाव प्रभावित हो सकता है, तो अमाउंट बढ़ेगा। और गृह मंत्री अमित शाह ने बोला भी ये चीज़ कि भाई हम आने वाले समय में 10,000 देंगे, फिर आगे अमाउंट बढ़ाएंगे भी, 10,000 फिर 25,000 भी करेंगे, 50,000 भी करेंगे। तो इन लोगों को ये प्रयास करना चाहिए था कि केंद्र सरकार लाखों में अमाउंट करे। अब आरोप प्रत्यारोप करेंगे, आपस में लड़ेंगे, चंदे को लेकर विवाद बनेगा और चुनाव लड़ेंगे। जो आप चुनाव बहिष्कार की बात कर रहे हैं अंजलि, और अब चुनाव लड़ने की बात कर रहे हैं, तो निवेशकों को तो मौका मिलेगा, या जो मैनेजमेंट के लोग हैं उन्हें तो मौका मिलेगा। मैनेजमेंट से आप टकराव लेने की बात कर रहे थे, आज चंदे के नाम पर सारा मैनेजमेंट आपको बोलेगा साहब हम चंदा दे रहे हैं, तो आप तो सड़कों पर भी नहीं उतरेंगे। यदि चुनाव लड़ने जाता है कोई भी संगठन जो है तो उसे चंदे से मतलब है। कल सुब्रत राय बोल देता अभयदेव शुक्ल से, अरे नहीं हम आपको 10 लाख रुपए देंगे, आप चुनाव लड़िए, तो अभयदेव शुक्ल तो चुप होकर बैठ जाएंगे। चुनाव लड़ने वाला संगठन जो है वो कभी भुगतान की लड़ाई नहीं लड़ सकता है। या यदि चंदे का आरोप लगता है, मदन लाल आज़ाद पे जो है आज वो चौड़े कर बोल रहे साहब मेरी निजी गाड़ी थी, मैं महाराष्ट्र लेकर गया था। एक तरफ आप फकीर होने की दावा करते थे और एक गाड़ी और खरीदी गई है, उसमें बोल रहे हैं कि साहब मदन लाल आज़ाद ने अपने निजी खर्चे पे खरीदी है, हालांकि मदन लाल आज़ाद ने बोला वो संगठन के नाम से है। तो यदि इस तरह की बातें सामने आएंगी तो आंदोलन तो कमज़ोर होगा ही और भुगतान प्रभावित होगा। ऐसे में मुझे नहीं लग रहा कि दूर दूर तक ये भुगतान हो पाएगा अंजलि।
अच्छा, ऐसे में अगर अभय देव शुक्ल बस्ती से लोकसभा चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं उसका फायदा भाजपा को तो नहीं मिलने वाला? अरे बिल्कुल मिल जाता है। यदि लोग आंदोलनकारी लोग होते हैं और वो चुनाव लड़ेंगे तो आंदोलनकारी के जो वोट हैं वो तो बटेंगे ही। अभी शुक्ल जो है या दूसरे लोग जो है ये चुनाव जीतने की स्थिति में थोड़ी है, वोट काटने की स्थिति में, तो वोट किसके कटेंगे? जो आपने नारा दिया कि साहब हम बहिष्कार करने जा रहे हैं चुनाव का, पहले भुगतान फिर मतदान, तो आप लोग बहिष्कार करने जा रहे थे, आप चुनाव लड़ेंगे तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी को उसका फायदा मिलेगा ही। ऐसे में इन संगठनों की आपस की लड़ाई है, ये संगठन को लेकर इनका विजन आपको मजबूत नजर आ रहा है? अरे बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा है। कोई संगठन जो है वो चुनाव लड़ने की बात करना लगे, किसी संगठन पे आरोप प्रत्यारोप लगना लगे। 50 संगठन बन चुके हैं, लेकिन मैं न्यूज़ 15 के माध्यम से स्पष्ट कर दूं, इस आंदोलन को कमज़ोर नहीं होने दिया जाएगा। बहुत नेता हैं, वो यदि ये लोग नेतृत्व नहीं करेंगे तो ऐसे बहुत इन संगठनों में नेता हैं जो उसकी अगुवाई करेंगे और आंदोलन मजबूत रहेगा, ये मैं आज दावा कर रहा हूँ। उन नेताओं के नामों का खुलासा करना चाहेंगे? अरे बिल्कुल, अनिल सिंह एडवोकेट एक अच्छे खासे नेता हैं, नागेंद्र कुशवाहा एक अच्छे भूमिका में आए, रमेश सिंह को अच्छी भूमिका में आए, ये नहीं रहेंगे वो लोग नेतृत्व करेंगे। तो कहीं ना कहीं मदन लाल आज़ाद और अभय देव शुक्ल की लड़ाई, बीच में साथ होना और अब जिस तरह से चुनाव में उतरना है, तो कहीं ना कहीं ये लड़ाई लग रही है कि चुनाव में मुद्दा बनेगी और निवेशकों को बांटेगी। बांट ही रही है अंजलि, बांटेगी नहीं, बांट रही है। चुनाव प्रभावित हो चुका है, इन लोगों की लड़ाई का फायदा सीधा सरकार को और सुब्रत राय को होगा। बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। सहारा से जुड़ी ऐसी और अपडेट्स के लिए देखते रहे द न्यूज़ 15। कैमरा पर्सन गोविंद के साथ मैं अंजलि राठौर।